वीडियो तो आप लोग बहुत देखते हैं। आज मैं आप लोग के लिए मैं एक ऐसा वीडियो लेकर के आया हूँ। अगर आप लोग में दम होगा तो आप लोग हंसी रोक करके दिखाइएगा। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अरे डॉक्टर साहब, अब की इनके खसिया कैसो भी कह ठिकवाए दियो। हंसिया तो इनके सिर्फ सुइया से ठिकाई। अरे पापा, अरे वहां गए यार, ये तो उड़ा रहा था। मार दो डॉक्टर साहब, मार दो पोजीशन पे। अरे पापा अरे यार उन्हीं तरफ एक बैठा है, फिर जब तरफ एक कोचे रहा सारे। अरे क्या करा था पापा? अब तो सारे तो का हम खासे ना जे तो का ऊपर ले जाकर ऑपरेशन करी था। अरे कहां गए पापा? अरे पापा पकड़ो डॉक्टर साहब, पकड़ो। पापा कहां गए यार? अरे यार डॉक्टर साहब मुंह पकड़े। अरे कहां गए? डॉक्टर साहब यहां क्या? वही तो चलो ऊपर चलो। छोड़े ना तो नहीं नहीं नहीं, छोड़ भाई, से कैसे छोड़ दिया? बोले ना आप लोगों से। अरे यार हंसी आप नहीं ए रोक वहां पाएंगे। कहां है? अरे छुतिया ते काहे मुंह पैसे हटवा पाइए। पापा ओ पापा, वाह है यार। यार तू तो भागा था, धाए धाए कहां गए? तो यार भागते रहो, यहीं आओ तो बताइए, यहीं आओ। चलो चलो पापा, ओ पापा। अरे वो है डॉक्टर। अरे तहार काम ही ना हो, चल लेटो तो बताई। नहीं ना चाचा। अरे तू ऊपर चलो ऊपर। पापा कहां गए? अरे वहां कहां है यार, तू एकदम से पकड़वा है हॉस्पिटल में, तो शांति से रहो। अरे कैसन मरीज है यार। अरे तहार काम ना हुए यार, तू यहाँ से निकला तो किराए। पर्ची काटा था। रुक जा चलो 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 डॉक्टर साहब, एक प्राइवेट वार्ड में लेके चल। नहीं चलो। गाँव लागत है डॉक्टर साहब, आपकी रुक जाइए। अरे रुकिए तो इनके पप्पा। ए डॉक्टर साहब, पता नहीं क्या करा था, मुंह में से निकाल दी का। अरे नहीं ना निकाले यार, अब खास दिया। अरे साइड में साफ करे करते कहा। आने वाला है, देखिए। अरे डॉक्टर साहब, कोई माफ फंसाई दो। अरे यार हमें खोलो कर दिया यार। अरे यार रुक जा डॉक्टर साहब, को पुलिस पे अंदर पकड़ ली बात है। अरे वो मुझे बुलाई दियो का। अरे कैसे खोली यार? अरे पापा ये कहां फंसाई दियो, खोलो हमें। अरे पापा छोड़ाओ पहले यार। हां खोलो खोलो। यार पापा पीले में फंसाई दियो यार। अरे खासो पापा यार, निकला नहीं हम हमें। खांसी कर खासो हनी के साथ। अरे यार खांसी निकाल कर